इम्तियाज। नाजरीन बहुत अच्छा काम हुआ माशाल्लाह, बहुत ही आला काम हुआ जनाब। घर का बहुत ही प्यारा काम किया इन्होंने लड़कों ने। ज़बरदस्त, जिंदाबाद जिंदाबाद। ग्रेप्स हैं सारे, हम देख सकते हैं इधर आप। माशाल्लाह नाज़रीन, ये देखें ग्रेप्स, देखें ग्रेप्स। हाँ तो घर को माशाल्लाह इन्होंने दुल्हन बना दिया है। ये जो बंदे हैं इन्होंने घर को दुल्हन बना दिया माशाल्लाह। जिंदाबाद पे इम्तियाज़, जिंदाबाद। देखें नाज़रीन इतना अच्छा काम करेंगे। जिंदाबाद।